गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स आपण मान गोटे नुआ ब्लॉग को मु वेलकम करुच्ची विवान स्मृति प्लेटफॉर्म को आ ये ब्लॉग रो स्पेशल हो कि बारिश यस बारिश तो यहाँ आपड़ जोटा देखुं एवं जो नेचर व्यू एक्जाक्टली 6 o'clock आज संडे भी अच्छी तो संडे 6 o'clock रे ये भ्यूटा आपको देखा मोर ठीक 5:55 अलार्म बाजिला आते उठिली तो जिते मु डोर को ओपन करदेली आह कि व्यू आपण मैंने देखिए व्यू सन भी आसला बारिश भी होता एत क्लाउडी थिला वेदर बहुत ही सुंदर लगुला। तो आज संडे बारिश ना तो विवान उठी जाइए तो विवान मोर किसी क्वालिटी टाइम बारिश सहित आम एंजॉय करूँ। साई कौन कर कौन कर वर्षा एंजॉय कर वर्षा को एंजॉय कर सकाळ सकाळ कौन कलो वर्षा होची वर्षा होची तो आज संडे बहुत ही बढ़िया स्टार्ट होता आम माँ पुंकर बहुत ही बढ़िया क्वालिटी टाइम आम एंजॉय कलु। तो स्टार्टिंग उठिलु माने विंडो ओपन करके माँ पुआ बहुत ही बढ़िया क्वालिटी टाइम एंजॉय कलु। तो एमती ही आमर मॉर्निंग थिला एते बढ़िया व्यू सहित तो एमती पूरा 1 hour आम एंजॉय कलु। तो तापर या सहित गरम गरम ग्रीन टी निहाती ही दरकार तो जाकि फ्रेश हो गोटे ग्रीन टी पीबार अच्छी। आज संडे हूँ पूरा हैप्पी संडे ये कि नो एक्सरसाइज नथिंग तापर नो ऑफिस नथिंग। तो आज ओनली विवान सहित टाइम स्पेंड हम आउ ओनली नेचर सहित। तो आज भावुँ विवान को टिके कुआडे बुले भी नेचर सहित एमती ही देखा कौन हो पार्टी मुझे बुले नहीं पार्टी बाहर। विवान कौन कर विवान कहा सहित खेलुनी हाँ विवान कहा सहित खेलुनी कि वर्षा है कि कितने सुंदर कहीं सब मरी जाता खर। हाँ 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 विवान फेवरेट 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 हाँ विवान सब छिड़े खाऊ। चलो पापू ना चलो विवान कहाँ विवान दुष्ट होची। विवान से हाय विवान से हाय कौन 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 हाँ कौन हो बाबू विवान विवान कहते आज संडे समस्त को हैप्पी संडे कहते कौ तो कौ कौटी बोलो मिछ कहीं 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 बोबो कहीं कौटी बोबो देखा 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 कौटी बोबो ये तो बोबो नाई कहीं बोबो बोबो नाई
कहीं बाबा भाई न्या न्या विवान हेयर गुड़ाक सब शोगला विवान शोगला तो हेयर नहीं शोनी एक्चुअली तार हेयर गुड़ा सब एमती मोडी मोडी हो जना पड़नी ता हेयर कट एगुड़ाक ठीक है स्टाइल कर देवी देखे सो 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 फेस थाओ से चलो चलो विवान पुदीना कोठी पुदीना गछ कोठी कोटा ते पुदीना आनी देलु मामा को सेटा सेटा फ्लावर छाड़ दे विवान पुदीना दियो मामा को पुदीना दियो आनी की आस्ते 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 विवान पुदीना दे सेटा पुदीना नहीं विवान मामा को पुदीना दियो विवान मा कौन आपण छात उपरटा पूरा मो ब्लॉग रे देखुथिबे कारण मते एठी बहुत ही बढ़िया लगे कारण ता चारिपार जांक पूरा ग्रीनरी और एनवायरनमेंट पूरा ग्रीनी थाए तो मु प्राय एठी पळे आसे एटा होचे सासुंग घर एटा होचे पुराना घर उडा जोटा कि पुराना घर छात उपर तो सेठी पई एटा आपण देखुथिबे बहुत तार कंस्ट्रक्शन आ ये सब स्टाइल पूरा पुराना रो जोटा कि बहुत ही बढ़िया लगे मते मु सेठी पई प्राय एठी आसी बुले आ विवान को बुलाए सरला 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 कौन करुच्ची सी उत्पात होउची से गछ काई करछु बाबा गछ हम सांग बा हैं गछ हम सांगटी काई त केन करछु पूरा क्लाइमेट बढ़िया अच्छे आज ये देखो केमती पूरा एते जंगल एते बढ़िया लगुच भीतर पूरा धुआं धुआं है एते सुंदर देखा जाउची पूरा ग्रीनी विवान ऐसे बोलला सेठी से विवान मैं जाउची बाय बाय विवान बाय एठी चलन देखिए हम जैक फ्रूट पणस होची गछरे एटा आ गोटे ऊपर अच्छी आहरी केते सारा हेइतला हम खाइदेले ताको माने र रे तरकारी करके एटा मत देखि कहबे एटा की गछ एटा हम छुआ दिने या पत्र को बही रे रखी था माने बुक रे रखू ता भितरु तार रूट्स बाहर एटा कहबे एटा किछटा की पत्र मत कहबे आपण मन मन थिबो मेमोरीज सेतिक थाओ गला से गछ गला चलो हे गला बहुत खेल ये देखन तुलसी केमती मंजी पड़ी केते सारा तुलसी गछ तुलसी प्लांट द बेस्ट हर्ब माने आमर जिते हर्ब कैटेगरी अच्छी सब तुलसीटा हूँ राजा किंग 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 ऑफ द हर्ब हर्ब्स मानकर राजा होचंती तुलसी
एते सुंदर ହେଇଛି। तो एमती थिला हमर आज संडे पूरा मस्त क्लाइमेट रे बहुत ही बढ़िया एंजॉय कलु। तो आपण मन वीडियोटा केमती लगिला हमको जणेबे और लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिया पे भूलिबेनी। थैंक यू।